फैक्ट नंबर 1, अगर आप प्रतिदिन 12 घंटे पैदल चलेंगे तो आप पूरी दुनिया का चक्कर मात्र 690 दिन में कर देंगे। फैक्ट नंबर 2, आप अपने लाइफ टाइम में लगभग 40,000 लीटर थूक निकालते हैं, जिससे 500 बाथटब को भर सकते हैं। तीसरा फैक्ट जानने से पहले अगर आप अपनी माँ से प्यार करते हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें। फैक्ट नंबर 3, इंसान की नाक और कान का ग्रोथ कभी नहीं रुकता।